लोग बोलते हैं पुराना सिस्टम बेकार होता है, पर आज मैंने 4th जनरेशन में ऐसा सेटअप बनाया कि बंदा देख के बोल पड़ा भाई ये तो रॉकेट है। घाटी गुफा मंदिर के पास दोस्त का पीसी असेंबल करना था, उसे सिर्फ नॉर्मल काम के लिए चाहिए था। मैंने लिया H81, डाला i5 4th जनरेशन प्रोसेसर, 8GB DDR3 रैम फिट की, साथ में 256GB NVMe प्लस 500GB हार्ड डिस्क। प्रोसेसर फिट किया, रैम फिट की, SSD लगाई, मदरबोर्ड कैबिनेट में माउंट किया और जैसे ही विंडो 11 स्टार्ट किया भाई NVMe SSD थी, 2 मिनट में विंडोज रेडी। फटाफट मैंने ड्राइवर डाले, तब नोटिस किया 500GB हार्ड डिस्क दिखी नहीं रही। डिस्क मैनेजमेंट ओपन किया, एंटिलाइज किया, पार्टीशन बनाया और बूम स्टोरेज भी रेडी। फाइनली सिस्टम ऑन किया, स्मूथ बूट, फास्ट रिस्पॉन्स। दोस्त बोला भाई मुझे लगा पुराना सिस्टम होगा, पर ये तो बिल्कुल नया फील दे रहा है। बिल बनाया, पेमेंट लिया और निकल गया।